रहमन रहीस फिर इसने मौजूद तफीमान जिलदल से लफ्ज इबलीस विस अबावस्त तकबरा वक़ान काफी शुर बखरा आयत चौतीस फिर जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के आगे झुक जाओ तो सब झुक गए मगर इब्लिस ने इनकार किया वो अपनी बड़ाई के घमंड में पड़ गया और नाफरमानों में शामिल हो गया सब झुक गए इसका मतलब यह है कि जमीन और उससे ताल्लुक रखने वाले तबक कायन में जिस कदर फरिश्ते मामूर हैं उन सब को इंसान के लिए मुती व मुसक्र हो जाने का हुक्म दिया गया चूँकि इस इलाक़े में अल्लाह के हुक्म से इंसान खलीफा बनाया जा रहा था इसलिए फरमान जारी हुआ कि सही या गलत जिस काम में भी इंसान अपने उन अख्तियार जो हम उसे अता कर रहे हैं इस्तेमाल करना चाहे और हम अपनी मशीयत के तहत उसे ऐसा कर लेने का मौका दे दें तो तुम्हारा फ़र्ज़ है कि तुम में से जिस जिसके दायरे अमल से वो काम मुतल हो वो अपने दायरे की हद तक उसका साथ दे वो चोरी करना चाहे या नमाज़ पढ़ने का इरादा करे, नेकी करना चाहे या बदी के बदी के इरतक के, के लिए जाए दोनों सूरतों में जब तक हम उसे उसकी पसंद के मुताबिक अमल करने का इज्जत दे रहे हैं तुम्हें उसके लिए साजगारी करनी होगी मिसाल के तौर पर इसको यूँ समझिए कि फरमान रवा जब किसी शख्स को अपने मुल्क के किसी सूबे या ज़िले का हाकिम मुकर करता है तो उस इलाके में हुकूमत जिस जिस केदर कारे होते हैं उन सब का फ़र्ज हो जाता है कि उसकी ताद करें और जब तक फरमान रवा का मंशा यह है कि उसे अपने अख्तियारत के इस्तेमाल का मौका दें उस वक्त तक उसका साथ देते रहें ख़ते नज़र इससे कि वो सही काम में उन का इस्तेमाल कर रहा है या गलत काम में अलबत्त जिस काम के बारे में भी फरमान रवा का इशारा हो जाए कि उसे ना करने दिया जाए वहीं उन हाकिम साहब का इख्तजार खत्म हो जाता है और उन्हें ऐसा महसूस होने लगता है के सारे इलाके के अहलकारों ने गोया हड़ताल कर दी है हत्या के जिस वक्त फरमान रवा की तरफ से उन हाकिम साहब को माजूली और गिरफ्तारी का हुक्म होता है तो वही मातहत तो व खुदाम जो कल तक उनके इशारों पर हरकत कर रहे थे उनके हाथों में हथकएं डालकर उन्हें कशाकशा दार्फाजीन की तरफ ले जाते हैं फरिश्तों को आदम के लिए सरबसूद हो जाने का जो हुक्म दिया गया था उसकी नौीय कुछ इसी कस्म की थी मुमकिन है कि सिर्फ मुशर हो जाने ही को सचदे से ताबिर किया गया हो मगर यह भी मुमकिन है कि इस इनखियात की अलामत के तौर पर किसी जाहरी फेल का भी हुक्म दिया गया हो और यही ज्यादा सही मालूम होता है मगर इब्लीस ने इनकार किया इब्लीस लफजी तर्जुमा इंतहाई मायूस ये उस जिन का नाम है जिसने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करके आदम और बनी आदम के लिए मतिय मशक्र होने से इनकार कर दिया और अल्लाह से ख़्यामत के लिए मोहल्लत मांगी कि उसे नस्ल इंसानी को बहकाने और गुमराहियों की तरफ तरकीब देने का मौका दिया जाए उसी को शैतान भी कहा जाता है दर हकीकत शैतान और इबलीस भी महज किसी मुजरद खवत का नाम नहीं है बल्कि वो भी इंसान की तरह एक साहब तशक् हस्ती है नीज किसी को यह गलत फहमी भी ना होनी चाहिए कि ये फरिश्तों में से था आगे चलकर खुरान ने खुद तस् कर दी है कि वह जिनों में से था जो फरिश्तों से अलग मुख्तलिफ मखलूक़त की एक मुस्तक है में शामिल हो गया इन्फाज से ऐसा मालूम होता है कि गालिबा इब्लीस सजदे से इनकार करने में अकेला ना था बल्कि जिनों की जमात नाफरमानी पर आमदा हो गई थी और इबलीस का नाम सिर्फ इसलिए लिया गया है कि वो उनका सरदार और उस बगावत में पेश पेश था लेकिन इस आयत का दूसरा तर्जमा यह भी हो सकता है कि वो काफिरों में से था इस सूरत में मतलब ये हो, ये होगा कि जिन्हों की एक जमत पहले से ऐसी मौजूद थी जो सरकश व नाफरमान थी और इब्लिस का तल्लु उसी जमात से था कुरान में बिलुम शयातन का लफ्ज़ इन्हीं जिनों उनकीर नसल के लिए इस्तेमाल हुआ है और जहाँ शयातीन से मुराद इंसान मुराद लेने के लिए कोई खरीदना ना हो वहाँ यही शयातिन जिन मुराद होते हैं